जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों। यकीनन फिट फाट होंगे। आपको भी रोशनी कम नज़र आ रही होगी क्योंकि जो वापटा वाले हैं जैसी हवा शवा चलती है तो फ़ौरन बिजली ले जाते हैं फ़ौरन। लेकिन हमारे घर यूपीएस है, यूपीएस वो भी बेचारा बहुत पुराना है ज़माने का है कि वो बस करके मतलब कि दो लेटर से एक पंखा और एक लाइट से ज़्यादा सह ही नहीं सकता वो वज़न, ठीक है। और मैंने एक शॉर्ट चलाई हुई है जिसमें मैंने ग्रीन वाला चूज़र लेके वो बहुत पहले का मैं ले आया हूँ। वाइट पार्ट भी अब आ गया क्योंकि मैं आपको अपडेट इसलिए नहीं दे सकता, शॉर्ट चला देता था बहुत कम, ठीक है, इसलिए क्योंकि मैं थोड़ी रोशनी हो जाता क्योंकि मेरी मुर्गी में वायरस आया हुआ था जो मुर्गियों में आया हुआ है आज कल में, ठीक है। और हमारी यहाँ आंधी ऐसे चल रही है तो मैं बता नहीं सकता। ये देख ले रुकती है तो फिर चालू हो जाती है, ठीक है। अभी देख रहा ये फिर आंधी आई है, ये देखे, ये ऊपर देखे ऐसी मिट्टियाँ उड़ उड़ के जा रही है, उड़ के जाती है, ठीक है। तो मैंने अपडेट भी देनी थी, ठीक है, ताकि जी चुप, मैं किसी और को कह रहा था, ठीक है। और ये है मोटू और छोटू, ये मोटू की स्पार्टर मोटरसाइकिल जिसका नाम है पता नहीं, बता नहीं सकता। देखिए इस टाइम आंधी कितनी आई हुई है, आंधी तो बहुत ही आई हुई है। आगे भी जाकर बताते हैं आपको आगे इस तरह जाएगी कि बाल भी, ये देखिए बाल ऊपर से गिरी है, बाल पता नहीं किसकी है, जिसकी भी है ले लेना जब लोग देखोगे, इसीलिए है हम यहाँ से रुके रुके ये आज थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है जो अब के कैमरा सही पकड़, हमने सही पकड़ लिया है। ये देखें इतनी ज़्यादा हवा चल रही है, ऊपर से बारिश का मौसम बन चुका है, ये बादल भी आप देख सकते हैं और मिट्टी आ रही है, भी मिट्टी थोड़ी सी स्लो हुई है तो मैं व्लॉग स्टार्ट करने को नहीं थी। ये देखिए मिट्टी इतनी हुई है, आँखों में जा रही है मिट्टी, ये देखिए देखिए धूप पहले इतनी थी कि मिट्टी का हाल देखे, ये वाली मिट्टी देखे, ये वाली मिट्टी देखे कितना फर्क है, ये इतनी नरम है बता नहीं सकता। ये देखे थोड़ा सा खोदे ना या दूसरी उस तरह की मिट्टी आ जाती है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा हम अपनी ज़ुबान में इसको चक्खड़ भी कहते हैं और जो मिट्टी का नहीं आता है उसको हम बलूना कहते हैं, बलूना। और जो मेरी वीडियो देख रहा है वो सॉरी थोड़ा बोल नहीं सका, जो मेरी वीडियो देखता है, ठीक है, वो कमेंट में बताए कि आपकी ज़ुबान में मतलब कि ये इस तरह के मौसम को क्या कहती है, ठीक है, ठीक है। और कुल्फियों वाली भी आ गया है, कुल्फिया कितने की है? बीस की है कुल्फी, 20 की। अच्छा
खानी है कुल्फिया वाला है कमाए हैं ना खिलाना हाँ कमाए हैं मैं कोई जॉब थोड़ी करती हूँ कमाए पैसे मेरे पास कम है कुल्फी वाला जा रहा है तो जल्दी से पटवे से सामान बोला नहीं जा रहा ये निकाल पैसा पैसा इनमें से मैं निकाल ले तो मैं 30 वाली खाऊंगा जी क्योंकि रोकड़ा है अभी शॉर्ट हुआ है थोड़ा तो ठीक है वापस आके आपसे मिलते हैं अगर जिसको वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट करें तो वीडियो बना ला